हाय गाइस, नमस्ते। दिस इज़ राजू। आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि आज 4 बजे, करीबन 4 बजे आज बारिश हुआ था। बारिश के साथ साथ शील भी बहुत गिरा है। सो गाइस, आप देख ही सकते हैं कितनी तेज़ी से हवा मतलब हो रहा था। ये समय था मैं जब दुबई से गौरीपुर आ रहा था ऑटो से, तो ऑटो में पीछे बैठा हुआ था मैं। उस टाइम में बारिश में भीग गया था। कोई बात नहीं, तो मेरा ख्याल ऐसा आया कि मैं एक क्लिप कर वीडियो क्लिप। सो गाइस, मैंने ये किया हो आप लोग को दिखाने के लिए। आप देख ही सकते हैं कि कितना ज़ोर से आया था। शीला बारिश इसको बोलते हैं। तो आप देख ही रहे हैं कितना स्पीड से आया था, और बहुत ज़्यादा सील भी है। तो मैं आपको दिखाने वाला हूँ, ये आप देखिए। ये जिसका फसल मतलब अच्छा हो रहा था, तो आज का इस सीला से मतलब इस सील से वो फसल ख़राब हो गया, और बहुत ही मुझे खेद है, अफसोस भी है कि ऐसा हुआ। ऐसा नहीं होना चाहिए था। बहुत मेहनत करके फसल किया था दोस्तों। सो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप अपने मन से लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। एंड गाइस, थैंक यू सो मच। आप लोग देखा है वीडियो को। देखने के बाद फिर से मैं बोलना चाहूँगा, थैंक यू सो मच। थैंक यू फॉर वाचिंग। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब माय चैनल। बाय बाय दोस्त। लव मी एंड लव यू और थैंक यू।